दोस्तों हाजिर हूँ आपके समक्ष एक नए ब्लॉग के साथ, एक अलंग के प्लॉट की नई जानकारी के साथ। दोस्तों अलंग एक बहुत बड़ा सेकंड सेल मार्केट है जहां आपको छोटी टाचनी से लेके बड़ी बड़ी चीज़ मिल जाएगा। दोस्तों आज एक ऐसे ही प्लॉट पे आए हैं जिस प्लॉट का नाम है मीट ट्रेडर्स। दोस्तों यहाँ की बात करें तो यहाँ पे आपको एसी, फ्रिज, वॉशिंग मशीन, वाटर कूलर, LCD टीवी, ओवन, कोकरी, वॉल्यूम और जिम की बहुत सारी इंस्ट्रूमेंट आपको यहाँ पे मिल जाएगा और इलेक्ट्रॉनिक आइटम भी आपको यहाँ पे मिल जाएगी। दोस्तों इस प्लॉट के एड्रेस की बात करें तो प्लॉट नंबर 1505 Nr.Manar गेपिल प्लांट अलंग, तालुका तलाजा, डिस्ट्रिक्ट भावनगर। दोस्तों ये यहाँ का एड्रेस है। तो दोस्तों एक और बात, आप अपने किसी भी छोटे बड़े बिजनेस को यूट्यूब के माध्यम से प्रमोट करना चाहते हो तो आज ही हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। हम वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमारा नंबर दे देंगे, वहाँ जाके आप कांटेक्ट कर सकते हैं। दोस्तों हम वीडियो के माध्यम से 1 लाख से भी अधिक व्यक्ति तक आपके बिजनेस को पहुंचाएंगे। और एक बात दोस्तों, आपको ये हमारी इन्फॉर्मेशन किसी भी तरह हेल्पफुल हो तो हमारे वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत। दोस्तों आप देख सकते हो यहाँ पे आपको विशाल रेंज में फ्रिज मिल जाएगा। देख सकते हो छोटा से लेके बड़ा फ्रिज यहाँ पे अवेलेबल है। दोस्तों इस फ्रिज के रेट की बात करें तो आपको 2000 से लेके यहाँ पे 4000-4500 तक आपको यहाँ पे रेंज पूरे फ्रिज की मिल जाएगी। देख सकते हो दोस्तों टोटली सेकेंड हैंड आइटम है और टोटली शिप की आइटम है। आप देख सकते हो दोस्तों यहाँ पे विशाल रेंज में आपको फ्रिज दिख रहे हैं। दोस्तों आप देख रहे हो ना, जो वॉशिंग मशीन और ड्रायर जो कपड़ा सुखाने के लिए है वो आइटम आपको वीडियो में दिख रही है। इस आइटम के रेट की बात करें तो यहाँ पे आपको 8-9 हज़ार से शुरू होकर आपको 15-20 हज़ार तक आपको यहाँ पे वॉशिंग मशीन और ड्रायर मिल जाएगा और अच्छी कंडीशन में मिलेगा। दोस्तों आप देख सकते हो, दोस्तों आप देख सकते हो ये डबल डोर फ्रिज है। यहाँ पे अलग अलग कंपनी के फ्रिज शिप में से निकलते हैं दोस्तों और इसकी अलग अलग रेट रहता है। यहाँ आपको जो फ्रिज दिख रहे हैं डबल डोर का, दोस्तों ये 10,000 से स्टार्ट होके 12-15 हज़ार तक आपको डबल डोर के फ्रिज यहाँ पे मिल जाएगा। और दोस्तों मैं बता दूं कि इसमें कोई गारंटी वारंटी नहीं आएगा क्योंकि सेकंड हैंड चीज़ है और यहाँ पे आपको टोटली चेक करके प्रोवाइड किया जाएगा। उसके बाद कोई गारंटी वारंटी सेकंड हैंड चीज़ या अलंग की शिप में से निकलने वाली कोई भी आइटम में गारंटी वारंटी नहीं आता है। दोस्तों आप देख सकते हो यहाँ पे बड़ी मात्रा में आपको पंखे मिल जाएंगे जो कि टेबल पंखे। आप देख सकते हो छोटे से लेकर बड़ा फैन आपको यहाँ पे मिल जाएगा। दोस्तों इस फैन के रेट की बात करें तो आपको यहाँ से 1000, 1200, 1300 जैसी पंखे की फैन की कंडीशन के ऊपर रेट रहता है दोस्तों। और यहाँ पे 1000 से लेके आपको 1200-1500 तक आपको यहाँ पे फैन मिल जाएगा। दोस्तों देख सकते हो इस प्लॉट में आपको जो ट्रेडमिल बोलते हैं ना, जो हम गुजराती में उसको हिंदी में हॉकर बोलते हैं। दोस्तों ये विशाल रेंज में आपको यहाँ पे प्रोवाइड हो जाएंगे। देख सकते हो बहुत ही विशाल रेंज की है। दोस्तों ये हॉकर की ये जो ट्रेडमिल है इसके रेट की बात करें दोस्तों तो यहाँ पे आपको 12-15 हज़ार से स्टार्ट होके आपको यहाँ पे 40-45 हज़ार तक आपको ट्रेडमिल हॉकर यहाँ पे आपको मिल जाएगा, यहाँ पे आपको प्रोवाइड हो जाएगा दोस्तों। और एक बात दोस्तों, यहाँ पे जो भी शिप लगता है ना टोटली शिप पे से ये जो ट्रेडमिल है वो निकलते हैं दोस्तों। जैसे कि जैसा शिप कोई UK का, कोई अमेरिका का या जापान का शिप होगा तो यहाँ पे जापान से ट्रेडमिल आएगा जो कि UK का है, जापान का है, सब मिक्स में यहाँ पे कंपनी के ट्रेडमिल आपको यहाँ पे प्रोवाइड हो जाएगा। तो दोस्तों आज के व्लॉग में हमने मुलाकात ली मीट ट्रेडर्स की। दोस्तों प्लॉट में मिलने वाली हर आइटम के बारे में मैंने आपको विगतवार बताया, जैसे कि फ्रिज हो, वॉशिंग मशीन हो और जिम की बहुत सारे इंस्ट्रूमेंट, सबके बारे में मैंने आपको विगतवार बताया और बहुत सारी चीज़ों का मैं आपको अंदाज से रेट भी बता दिए। तो दोस्तों ये हमारा वीडियो आपको कैसा लगा ये हमें वीडियो के कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंट करके जरूर बताएं। अगर हमारा ये वीडियो अच्छा लगे तो हमारे वीडियो को लाइक करें, अपने मित्रों में शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और एक बात दोस्तों,
अगर हमारी ये इन्फॉर्मेशन आपको किसी भी तरह हेल्पफुल हो तो प्लीज़ लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो दोस्तों ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ एक बार फिर मिलेंगे, अलंग के ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ एक बार फिर मिलेंगे। तब तक के लिए जय मुगल, जय माता जी, जय हिंद।